नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आई होप आप अपना अच्छी तरीके से ख्याल रख रहे होंगे इस कोरोना के दौरान। मैं आज जो बात करने वाली हूँ वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि लोगों के अंदर में बहुत ज़्यादा डर बैठ गया है और डर की वजह से कोरोना वायरस से डेथ तो हो ही रही है, साथ साथ हार्ट अटैक के भी मरीज़ बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। तो हम कोरोना वायरस के सिम्टम्स को अदर फ्लू, एलर्जी या अदर कोई कोल्ड कफ के सिम्टम से कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। हर किसी व्यक्ति में ज़रूरी नहीं है कि पूरे सिम्टम्स देखने को मिले, किसी में माइल्ड मिलता है, किसी में मॉडरेट मिलता है या किसी में सीवियर देखने को आ जाता है। हर किसी की इम्यूनिटी अलग होती है, खासकर हमको बच्चे और बुज़ुर्ग को ध्यान देने की ज़रूरत है। कोरोना वायरस का जो सिम्टम्स है अकॉर्डिंग टू WHO वो है फीवर, चिल्स, फैटीग एंड कफ। कफ जो होता है कोरोना वायरस का वो ड्राई कफ होता है, लेकिन अदर जैसे कोल्ड कफ हो रहा है, सीजनल डिजीज़ेस है, फ्लू है, एलर्जी है, उसमें रनिंग नोज़ रहेगा, साथ में कंजेशन फील होगा, यहाँ पूरे दर्द होंगे, हेडेक होगा साथ में। उसके बाद देन आपको खांसी की प्रॉब्लम स्टार्ट होगी। लेकिन कोरोना वायरस में पहले ही खांसी, बुखार और टायर्डनेस रहेगा, लेकिन फ्लू में ऐसा नहीं होता है। वो रनिंग नोज़ रहेगा, कंजेशन पूरा रहेगा, छींके आएगी एलर्जिक कंडीशन में। तो हम इस प्रकार से कोरोना वायरस के सिम्टम्स को अदर सिम्टम्स से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। कोरोना वायरस का सीवियर सिम्टम्स जो है वो शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ और लॉस ऑफ स्मेल एंड टेस्ट। लेकिन हमको नॉर्मल फ्लू, कोल्ड कफ या एलर्जी में ऐसा कोई भी सिम्टम्स देखने को नहीं मिलता है। तो इस प्रकार से हम कोरोना वायरस के सिम्टम्स को अनदर फ्लू, कोल्ड कफ या जो सीजनल, अभी बारिश का मौसम है, जनरली लोग बीमार पड़ रहे हैं, उनको फीवर आ रहा है, तो हर कोई ये ना सोचे कि उनको कोरोना ही है। आप अपना जाके टेस्ट कराएं और इस तरीके से हम कोरोना वायरस के सिम्टम्स को अदर एलर्जी, फ्लू, कोल्ड से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। डरने वाली बात बिल्कुल भी नहीं है। आप पॉजिटिव रहें, अपने इम्यूनिटी बूस्टर को बढ़ा के रखें। और एक मिथ आई हुई है कि पानी कोरोना वायरस को वॉश आउट करता है बॉडी से, बिल्कुल भी गलत है। ऐसा कुछ भी नहीं है। पानी या हम अनदर चीज़ हम फ्लूइड वगैरह लेने के लिए इसलिए बोलते हैं ताकि बॉडी डिहाइड्रेट ना हो, बॉडी डिहाइड्रेशन कंडीशन में नहीं जाए। पेशेंट जो है वो सर्दी, खांसी, उसको फीवर जब आता है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ होता है, तो वो कुछ खा नहीं पाता, पी नहीं पाता, तो बॉडी में डिहाइड्रेशन की कंडीशन ज़्यादा बढ़ जाती है, जिसकी वजह से डॉक्टर उनको सलाह देते हैं कि खूब से खूब पानी पिए। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है जो मिथ फैला हुआ है कि कोरोना वायरस इससे वॉश हो रहा है या मिट रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो और कुछ आपके लिए यूज़फुल हो। बिल्कुल भी ना डरें। हार्ट अटैक से बहुत सारे लोगों की मौत हो रही है, तो आप अपने अंदर की फ़ियर को हटाएं। और जो गवर्नमेंट जो बोला है करने के लिए, हमको मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो करना है, हाथ धोना है बार बार, कहीं से भी आ रहे हैं आप अपने हाथ को वॉश करें, कहीं भी जा रहे हैं किसी चीज़ को टच ना करें, सैनिटाइज़र अपने साथ रखें। इस प्रकार से हम कोरोना वायरस से बच सकते हैं, लेकिन हार्ट अटैक से नहीं बच सकते हैं। तो हार्ट अटैक के लिए हमको अपने आप को काम डाउन रखना होगा। खासकर जिसको डायबिटिक, बीपी या अन्य समस्या है, किडनी, लीवर या किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या, उनको विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है। थैंक यू।